सो मैं ना ऑर्डर की थी फ्लिपकार्ट से ये सुंदर सी साड़ी जो कि दिखने में बहुत ही सुंदर है और इसका अनबॉक्सिंग पहले ही मैं कर चुकी थी और शूट नहीं किया, लेकिन ये से साड़ी दिखने में बहुत अच्छी है कलर के अकॉर्डिंग और जिस प्राइस में मैंने ली है ना उसके अकॉर्डिंग तो बेस्ट है। वैसे मुझे साड़ी वाड़ी कुछ खास पहनने नहीं आती, इसलिए मुझे जैसे आई मैंने उस तरीके से पहन ली। इवन इसके साथ का ये ब्लाउज भी नहीं है, दूसरी साड़ी का ब्लाउज है। काम चलाओ के हिसाब से इसको अभी पहन के मैं आपको दिखा रही हूँ, बट यस ये अंडर 400 की साड़ी है और ये बहुत ही सुंदर है, इसका लुक बहुत ही सुंदर आता है। अगर आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो मैं लिंक दे दूंगी, आप वहां से फ्लिपकार्ट से ऑर्डर कर सकते हो। और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना।